आज मौसम बड़ा कमाल सन 100 मौसम को जले ना तो दिल में पहले वाला ख्याल यो सी भाई हर वेला जले ना मौसम इवें नहीं में होता और खास तौर पे रमजान शरीफ के महीने जले ना मौसम जले ना वो इवें ही हो पिया ताकि रोजे रखण दा मजा है ना वो होए खुश मौसम में भी कोई उदास बैठे जा और कोई खुश है टाइम ये आगे पानी भी से पी सकते है एक है ना इतना बेटे रोना पिया में रोना पिया रोना नहीं पिया आँखें पानी की क्यों क्या है भाई को बीमार है क्या है बीमार है क्या बीमार है टाइम ठीक है नमाज लेना फिर नमाज पढ़ते हैं वल्लज़ीन कफ़रू ला तग़फ़ुलू अन अस्लिहतिकुम व अमतियतिकुम फयमीलून अनकुम मैलतन वाहिदा एक मज़े की गल दसां मज़े की गल तो नहीं अफसोस की गल एक शेर है मस्जिद तो बना दी शब भर में ईमान की हरारत वालों ने मन अपना पुराना पापी था पर सू में नमाज़ी बन न सका ये मस्जिद की खास तौर पर जी गाल ना वो इहा है तकरीबन ये मस्जिद तकरीबन साकू 10 साल थे पर अंधे हैं वेंदे मतलब कि मस्जिद नमाज पढ़ते और ये मस्जिद की हालत है ना वो कहना रही है इलाके वाला कोई बंदा मतलब कि नमाज पढ़ना सो क्या है तो मैं दसावन चाहना ये जरा यूपीएस रखने जरा है यूपीएस इतना तकरीबन 2 दफ़ा रखी चुके हैं 2 दफ़ा जरा ना 2 दफ़ा चोरी थी गए अफसोस की गल पाकिस्तान वास्ते सारे इलाके ने ठीक है यार कोई चोरी नहीं करने बंदे ना तो तुम जरा पैदल जो नमाज पढ़ते हैं और मस्जिद को यूज़ करते हैं पखे वगैरह चले हैं ठीक है घर में तो बंदा चोरी करना आता यही है बड़ी एक कामयाबी की गल है मैं तो सोचना कि मैं ऐलान कर दूँ वहाँ पैसे अब आया तो नहीं यूपीएस ठीक है वो वाले लेने क्या नहीं मतलब कि वो लेने जो बंदे हैं उनका मैंने रख काम रखते हैं ठीक है वो टाइम रखी जे वो टाइम ऐलान कर ली जब हूँ आया थे जो चावने चाह ये हालत रहती है पाकिस्तान में और तो भी मजे शहरी में कारी तब में जिम्मे ला के वो ना करते हैं ताला मारी ठीक मैं जरा दरवाजा बंद करना इनको दरवाजा से कुंडी लेना कुंडी लग गई करता ताला ला से उसका देखो ताला ला से दिया ताला मतलब के मैंने दरवाजे से अलामत से बंद कर रही ये बंद थी ताला जुत्ती वगैरह पहना गाड़ देते हैं